हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है वो साउंड इफेक्ट्स जो है वो अपनी वीडियोस में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गाइस, ये जो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने जा रही है उन लोगों के लिए जो चाहते हैं कि हम अपनी वीडियोस में साउंड इफेक्ट्स जो हैं वो यूज़ करें। तो अगर आप जो साउंड इफेक्ट नहीं यूज़ करें तो आपकी वीडियो जो है वो बोरिंग सी हो जाती है। Stars अगर who मैं साउंड इफेक्ट्स यूज़ करने चाहिए, जो इमेज आती है उसमें साउंड इफेक्ट्स यूज़ हो, तो इसमें मैं चाहता हूँ कि मैं करूँ पेज टर्न वाला। मैं क्या करूँगा, मेरे पास है म्यूज़िक, अपने डाउनलोड कर लेने हैं कॉपीराइट फ्री। तो मैं अपने म्यूज़िक वाले सेक्शन में जाऊँगा और यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लूँगा। ये पॉपअप वाला कर लेता हूँ, पेज टर्न करने वाला कर लेता हूँ, लाइट स्विच वाला कर लेता हूँ। आप कोई भी और कर सकते हैं। तो मेरे पास आ गए हैं ये। मैं यहाँ पर लाइट स्विच वाला करके देखता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर इसकी जो वॉइस है वो थोड़ी सी ज़्यादा करके देखता हूँ, all stars who rejected तो बहुत Saudi अच्छी है। Arabia. The first अब इसका यहाँ पर भी साउंड इफेक्ट मैं जो ऐड कर देता हूँ। यहाँ पर मैं ये नीचे से आ रहा है, इसके बाद player मैं पॉपअप करूँगा। पॉपअप जो है वो नीचे से आता होता है हमेशा, तो यहाँ पर मैं पॉपअप वाला कर देता हूँ साउंड इफेक्ट। तो ये मैंने कर दिया, इसकी वॉइस जो है मैंने थोड़ी सी ज़्यादा कर दी। first player is Sun. तो आप देख सकते हैं कि The पॉपअप की first आवाज़ आ player रही is है। Sun Hail. तो आप भी ऐसे ही लगा सकते हैं अपनी वीडियोज़ को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए। तो ये है एक वीडियो, मैं इस पर भी कर देता हूँ। ये कैसे आ रही है, ये ऊपर से आ रही है, तो मैं क्या करूँगा, इधर लगा देता हूँ, ये पेज टर्न की लगा देता हूँ। तो आपने मुख्तलिफ जो है वो साउंड इफेक्ट जो है डाउनलोड कर लेने हैं कॉपीराइट Passion. सर्च करके। And choose बहुत ज़्यादा आपको वेबसाइट मिल जाएंगी, मैं आपको दिखा देता हूँ। passion. तो आप And देख सकते हैं कि जब भी ये आ रही है तो पेज की आ रही है कि पेज कहीं से ने टर्न किया है, तो ये बहुत ही अच्छा रहता है। ये नेचुरल लुक देता है, आपको नेचुरल हेयरिंग देता है। तो नेक्स्ट इमेज है, ये साइड से आ रही है। तो मैं यहाँ पर जो भी आप यहाँ पे करना चाहें अपने हिसाब से वो कर सकते हैं, जो आपको पसंद आ ज़्यादा। मैं मुख्तलिफ कर रहा हूँ, then आप we have यही कर सकते हैं। Jose Mourinho. Even though a तो Saudi मैं नेक्स्ट इमेज कैसे आ रही है, player is to तो पॉपअप मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। पॉपअप मुझे समझ आ रही है यहाँ पे, तो मैंने यहाँ पर लगा दी पॉपअप वाली। यहाँ पे इसकी वॉइस ज़्यादा कर दी, desire is to manage at the बहुत अच्छी आई highest है। level possible. अगर मैं ग्लिच की करना तो चाहूँ तो वो भी कर सकता हूँ। ये साउंड बॉक्स में जाके मैं करूँ ग्लिच की। ये जो मैंने वॉइस निकाली है यहाँ पर इस पर नहीं है, तो इसलिए मैंने वो डाउनलोड की थी। तो ये ग्लिच की भी अच्छी होती है, मैं ग्लिच की भी लगा के दिखा देता हूँ आपको। तो आप देख सकते हैं, ये भी आप कंसीडर कर सकते हैं। मैं जो है वो मैंने ये वाली की हैं, तो ये क्योंकि ये वाली उसमें नहीं थी तो मैंने ये वाली खुद डाउनलोड की थी। आपने देख लेना कि कौन सी वहाँ पर है, तो वो उस हिसाब से आप डाउनलोड कर लें अगर आप कैपकट यूज़ कर रहे हैं। तो ये ऊपर से आ रही है, मैं यहाँ पर पॉपअप वाली एक और लगा देता हूँ। तो गाइस Reportedly ready to offer the striker an annual तो ये इधर से आ रही है, तो मैं क्या करूँगा, इधर जो है लाइट स्विच वाली, इधर मैं ये पुट कर दूंगा और इसकी थोड़ी सी वॉइस जो है वो ज़्यादा कर दूंगा। however. तो आप देख सकते हैं कि अच्छी लग रही है ये। और जो ये वाली है इसमें मैं पेज टर्न की लगा देता हूँ। देख सकते हैं आप, पेज टर्न की मैंने लगा दी है यहाँ पे। Kylian Mbappe was in a ये पेज टर्न की लगा दिया मैंने। और ये जो है ये इंट्रो जो आ रहा है ये साइड से आ रहा है ना, तो यहाँ पर आप मैं लाइट स्विच की लगा देता हूँ यहाँ पे। अब जो पेज टर्न की भी लगा सकते हैं आप, जोन सी आपको दिल चाहे वो पॉपअप वाली भी लगा billion euros off. €1 billion. आप यहाँ से एक ये है वो आ रही है, ऊपर से आ रही है, तो मैं यहाँ पर पॉपअप वाली लगा देता हूँ। आप जोन सी लगाना चाहें लगा सकते हैं अपने हिसाब से। Lastly, तो ये साइड से आई है, मैं क्या करूँगा इधर पेज टर्न वाली लगा दूँगा। इसकी वॉइस थोड़ी सी ज़्यादा कर दूँगा, had gigantic off. तो ये बहुत अच्छी लग रही है। तो हमने क्या करना है, आगे आना है, तो यहाँ पर मैं लगा देता हूँ ये वाली वॉइस, लाइट स्विच वाली। तो आपने आपकी मर्ज़ी, जो आप लगाना चाहें वो लगा सकते हैं। Subscribe if you like. आप देख सकते हैं कि इस वीडियो को तो जो है ये इस सारी की सारी वीडियो में मैंने लगा दी हैं अपनी जो है वो साउंड इफेक्ट्स लगा दिए हैं। तो जो अपनी वो साउंड वो भी लगा सकता हूँ मैं यहाँ पे, उसको कॉपीराइट फ्री। तो गाइस
उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर सकते हैं। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आप मेरी वीडियो को शेयर भी कर दिया करें अपने फ्रेंड्स के साथ जो इन टॉपिक्स में इंटरेस्टेड हैं, ताकि मेरे जो वीडियोज़ हैं मेरी भी हेल्प हो जाए और उनकी भी हेल्प हो जाए। तो गाइज़ आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। सो आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। बाय बाय।